तो हेलो गाइस, मेरे पास आया था मैसेज संदीप सर की टीम की तरफ से। तो जैसे ही मैंने उसे ओपन करके देखा, उसमें लाइव सेशन को अटेंड करने के लिए पास मिला। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, तो गाइस हम निकल चुके हैं संदीप महेश्वरी सर का लाइव सेशन अटेंड करने के लिए। जब हम निकले थे, सुबह हल्की हल्की ठंड भी हो रही थी और थोड़ी सी बारिश भी हो रही थी, फिर भी हम गए। तो हम पहुंचने ही वाले हैं, थोड़ी सी दूर रह गया है। आप हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए आगे आगे क्या होता है। तो हम पहुंच चुके हैं, हमें देखिए जहाँ डिस्कवरी और सेल में वहाँ जा रहे हैं और ये मैं हूँ। इस दुनिया में ना तो कुछ मुश्किल होता है, ना ही आसान होता है। सारा खेल मानने का है। जो मानता है कि उसके लिए मुश्किल है, तो उसके लिए मुश्किल है। और जो मान लेता है कि मेरे लिए आसान है, तो उसके लिए सब आसान है। आसान है। काउंट ऑफ 3, 2, 1 आसान है। तो पहला स्टेज क्या है जो मैंने आपको बताया? काम करो। अरे जो सोए हुए हो, डरे हुए हो, बैठे हुए हो, उठो, खड़े हो, आगे बढ़ो। जो करना है करो। कोई काम छोटा या बड़ा नहीं होता। ऑटो चलाना पड़ रहा है, टैक्सी चलानी पड़ रही है, चलाओ ना। क्या बुराई है? खाली क्यों बैठना है? मेरे पास में तो डिग्री है, मैं ये काम कैसे कर लूं? डिग्री का अचार डालो, डिग्री को फाड़ो, उसका अचार बनाओ, खा जाओ और ऑटो चलाओ। अगर कहीं काम नहीं मिल रहा तो भूल जाओ उस डिग्री को, वो पास था। अगर कुछ नहीं हो रहा, जाना नहीं तू कहीं हार के, कांटों पे चल के मिलेंगे साए बहार के। ओ राही ओ राही ओ राही ओ राही। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो है सेशन के बाद का सीन है और वहाँ पे लोग बाग एक दूसरे की फ़ोटोज़ क्लिक कर रहे थे और वीडियो बना रहे थे। देख सकते हैं मैं हूँ आपके सामने। तो सेशन के बाद सर की टीम की तरफ से हमें कुछ खाने को मिला। देखते हैं इसके अंदर क्या है। इसके अंदर है कचौरी, ढोकला और सैंडविच और रसगुल्ला, फ्रूटी। तो गाइस, आई होप आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। गुड बाय।